Hello student, good morning. How are you? So we will start external genital and female reproductive system, then mammillary glands. It is glands, and third one is gametogenesis. So today we will discuss in three topics. First, external genital, second, mammillary glands, third, gametogenesis. Just start today's lecture. We just remind some previous terms which we have already studied. This is female reproductive system, where you have read primary sex organ, secondary sex organ, where you have read accessories gland and accessories duct. Then ovaries, you have read ovaries. In ovary, you have read oviduct, uterus, then uterus and detailings of these following points, and their structure you have read very clearly. So today's topic is the external genital. External genital, it is include in vulva. So external genital include in vulva. Okay, student. The female external genital include mons pubis, labia majorola, labia minora, hymen, and clitoris. Again, we will read these terms: mons pubis, second, labia majorola, labia minora, hymen, and clitoris. Kitna organs include hue hain? 1, 2, 3, 4, 5 organs. Okay, 5 parts hain. Or organs: mons pubis, labia majora, then minora, then hymen, and last one, clitoris. Now we will read detail. Mons pubis is a cushion of fatty tissue covered by skin and pubic hair. ठीक है. Labia majorola are fleshy folds of tissues which extend down from the mons pubis and surrounded the vaginal opening. The labia minora are the paired fold of tissue under the labia majorola. The opening of vagina is often covered partially by a membrane called hymen membrane. Clear? The clitoris is a tiny finger-like structure which lies at the upper junctions of two labia minora above the urethral opening. The hymen is often torn during the first coitus. Clear, student? First coitus or intercourse. However, it is also be broken by a sudden fall and jolt. Insertions of vaginal tampons, active participants of some sports like horseback riding, cycling. In some women, the hymen persists even after coitus. In fact, the presence and absence of hymen is not a reliable indicator of virginity or sexual experience. So these all are external genital. Here one terms hymen, about hymen. Hymen broken down, broken during the first intercourse, but it is sometimes it is persistent even after coitus. So in fact, presence or absence of hymen is not a reliable indicator of virginity or sexual experience. So these are the main important thing. Now after that, we will read in point, in form of point or conclusions. Conclusion: external genital female are collectively called vulva. Vulva किसले किसको कहा है? पूरे external genital को collectively called vulva, and consist of following parts: mons pubis, functions cushion of fatty tissues covered with skin, labia majorola, two fleshy folds,
Clitoris, a tiny finger-like structure which lies at the upper junctions of two labia minora. Hymen, a thin mucous membrane that cover the vaginal opening either partially or entirely. The hymen often break during the first intercourse or during sports like horse riding, cycling or sudden fall. ठीक है, hence presence or absence of, this is very important line, presence and absence of hymen is not a reliable indicator of virginity or sexual experience. So these are the external genital, where you have read there are four external genital. So we have discussed already external genital. अब second आता है duct. Duct, you just know in previous lecture, previous topic, accessories duct and accessories gland. So you have read accessories duct in pair of oviduct, uterus, cervix or vagina. This is duct. Now accessories glands in female reproductive system, only mammillary glands come. Sirf ek glands include hai female reproductive system mein. This is called as mammillary glands. Functional mammillary glands is characteristic of all female mammals. Means mammillary glands kya hai? It is characteristics of the female mammals. Clear? The mammillary glands are paired structure and it is breast that contain glandular tissue and variable amount of fat. Consist of fat. Glandular tissue of each breast is divided in 20 to 15 mammillary lobes. एक यदि हम mammillary glands का internal structure देखें तो उसमें कितने lobes हो रहे हैं? It is divided in 15 to 20 lobes हैं. 15 to 20 mammillary lobes. Clear, student? The function of these lobes we discuss. The containing of clusters of cell called alveoli. Mammillary glands किससे form हो रहा है? Clusters of cell. This is called as alveoli. Alveoli terms you have read in respiratory system, human respiratory system. तो वो alveoli और ये क्या है? Chamber है. Cluster of chamber, alveoli. And when we read respiratory system, तो एल्वियोली क्या है उसमें? एयर सैक, जो उसका लंग्स होता है, बहुत सारे चैम्बर्स में डिवाइड होता है, इट इज़ कॉल्ड एज एल्वियोली. ठीक है, द सेल ऑफ एल्वियोली, यहाँ पर क्या वर्क हो रहा है एल्वियोली का? द सेल ऑफ एल्वियोली सीक्रेट मिल्क एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम एल्वियोली क्या है? इट इज़ फिल्ड विद एयर. सो दोनों एल्वियोली में डिफरेंस है. विच इज स्टोर्ड इन द कैविटीज और ल्यूमन्स ऑफ एल्वियोली. ठीक है, ये एल्वियोलीज क्या है? बेसिकली इट सीक्रेट्स मिल्क एंड ये क्या होता है? कैविटीज होती है, उसमें स्टोर होता है. द एल्वियोली ओपन इनटू मैमिलरी टिब्यूल्स. एल्वियोली किससे कनेक्टेड है? मैमिलरी टिब्यूल्स से. द टिब्यूल्स ऑफ ईच लोब ज्वाइन टू फॉर्म मैमिलरी डक्ट. और मैमिलरी टिब्यूल्स मैमिलरी डक्ट से अटैच्ड है. सेवरल मैमिलरी डक्ट टू ज्वाइन टू फॉर्म अ वाइडर मैमिलरी एम्पुला. ठीक है, सबसे पहले मैमिलरी लोब, फिर एल्वियोली, फिर मैमिलरी डक्ट, फिर एम्पुला, सॉरी, विच इज कनेक्टेड टू द लैक्टिफेरस डक्ट थ्रू विच मिल्क इज सक्ड आउट. और ये जो एम्पुला है ये किससे कनेक्टेड है? लैक्टिफेरस डक्ट. और लैक्टिफेरस डक्ट से मिल्क क्या होता है? सक आउट. विच मिल्क इज सक आउट किसके थ्रू? बेबी के थ्रू. आर यू क्लियर स्टूडेंट? तो यहाँ पर मेन फोर टर्म्स आ रहे हैं. फर्स्ट 10 to 15 मैमिलरी लोब्स एंड इट इज कंटेन एल्वियोली विच सीक्रेट मिल्क. एल्वियोली कंटेन मैमिलरी टिब्यूल्स. मैमिलरी टिब्यूल्स फॉर्म मैमिलरी डक्ट एंड मैमिलरी डक्ट फॉर्म मैमिलरी एम्पुला एंड मैमिलरी एम्पुला इज कनेक्टेड टू लैक्टिफेरस डक्ट. ओके स्टूडेंट, नाउ ह्यूमन फीमेल हैज़ अ पार्ट ऑफ मैमिलरी. ह्यूमन फीमेल में कितना है? वन पेयर मैमिलरी डक्ट है. दिस इज कॉल्ड एज ब्रीस्ट दैट कंटेन ग्लैंडुलर टिश्यू एंड फैटी टिश्यूज. ईच ग्लैंडुलर टिश्यूज इज डिवाइड इन
15 to 20 mammillary lobes. Each lobe consists of a group of cell called alveoli. Alveoli open into mammillary tubules. Now we will see this figure. It is made up of fat. So this part is called as fat. Then mammillary lobe. This one mammillary lobe. Kitne mammillary lobe hai? Kitne hai? 15 to 20. Clear student? Mammillary lobe. Phir mammillary alveolus. ये दिस इज ब्लैंक खाली स्पेस एम्बुलस. ये इसमें एल्बुलस में बेसिकली क्या है, मिल्क स्टोर होता है. क्लियर. एंड ये किससे कनेक्टेड है, मैमिलरी एल्बुलीज इट्स कनेक्टेड विद डक्ट एंड डक्ट्स फॉर्म एम्पुला एंड एम्पुलास फॉर्म लैक्टिफेरस डक्ट एंड लैक्टिफेरस डक्ट क्या है, ये निपल के थ्रू बेबी सक आउट कर सकता है एंड बेबी का जो न्यूट्रिशंस है वो मदर फीस से ही पूरा कंप्लीट होता है. एंड कहाँ लोकेटेड है, इट इज़ लोकेटेड रिब्स और मसल्स रिब्स के बीच में. मसल्स रिब्स के साइड में मैमिल्स मैमिलरी ग्लैंड्स अटैच्ड होती हैं और लोकेटेड होती हैं. एंड इट इज़ पेक्टोरल मेजर मसल. पेक्टोरल पेल्विक देयर आर टू गर्डिल्स आर प्रेजेंट. ये क्या है, गर्डिल्स है. ठीक है, दो गर्डिल्स होती हैं, पेल्विक गर्डिल्स जो हिप पोर्शन पर होती है एंड पेक्टोरल गर्डिल्स ये आपके ब्रेस्ट रीजन पर होती है. तो दैट्स अ रीज़न ये पेक्टोरल गर्डिल्स के पास के नियर अबाउट अटैच लोकेटेड है. सो पेक्टोरिस मेजर मसल्स. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ मैमिलरी ग्लैंड्स. यू विल मेक दिस डायग्राम इन योर कॉपी एंड यू विल प्रैक्टिस अगेन एंड अगेन. The mammillary tubules, now we will give you some conclusions point. Mammillary tubules of each lobes open into a small mammillary duct. Several mammillary duct join to form a wider mammillary ampulla which is connected to lactiferous duct just before the nipple through the nipple ke just pehle lactiferous duct hai. This one lactiferous duct, this one. Clear student? A lactiferous duct kya hai? Just before the nipples through which milk is released. Lactiferous tubule से milk nipple के through milk release होता है. Clear student? Any problem here? So practice for this figure. ठीक है. Practice. इस figure की आपको practice करनी है पूरी. And after that, that next point is gametogenesis. Now, we will read gametogenesis in flowering plants, means formation of gametes. The process of gametes formation in gonads, testes or ovaries in sexually reproducing animal is called gametogenesis. Same definition, gametogenesis ki. It is primary sex organ. ठीक है, primary sex or formation of primary sex organ or for produce gametes, sperm and ovum. So formation or process of gametes formation in the gonads. Gonads का मतलब क्या होता है, दोनों आ जाएंगे. Gonads. गोनेट्स में इंक्लूड रहेंगे टेस्टिस एंड सेकंड वन ओवरी. तो टेस्टिस फॉर्मेशन ऑफ गोनेट्स इज कॉल्ड एज गैमेटोजेनेसिस. क्लियर. और वी कैन डिफाइन दिस टर्म इन फॉलोइंग सेंटेंस. इट इज द प्रोसेस ऑफ गैमेट्स फॉर्मेशन इन द गोनेट्स टेस्टिस एंड ओवरी in sexually reproducing animal. Clear student? That it's the two process of gametogenesis are, there are two process. First is spermatogenesis, second one is oogenesis. So we will start spermatogenesis. Theek hai? First we will complete spermatogenesis, formation of sperms, structure of sperms and hormones which released during spermatogenesis. After that we will start oogenesis. So today's topic is spermatogenesis. Spermatogenesis, the primary sex organ, the testes in male and
ओबरीज इन फीमेल प्रोड्यूस गैमेट्स, मेल में कौन सा प्रोड्यूस हो रहा है, मेल में टेस्टिस में स्पर्म्स, ठीक है, टेस्टिस इन मेल एंड ओबरीज इन फीमेल गैमेट्स, ओबरी में फीमेल गैमेट्स प्रोड्यूस हो रहा है, टेस्टिस में मेल गैमेट्स, स्पेशली स्पर्म, टेस्टिस में स्पर्म, और इसमें क्या हो रहा है, ओवम, ओबरी में ओवम. तो दीज आर द गैमेट्स, मेल गैमेट्स एंड फीमेल गैमेट्स. बाय द प्रोसेस कॉल्ड गैमेटोजेनेसिस इन टेस्टिस द इनमैच्योर मेल जर्म सेल्स और स्पर्मेटोगोनिया, जो फर्स्ट सेल है स्पर्मेटोगोनिया, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस. एक टेस्टिस के अंदर कौन सी प्रोसेस है, उस प्रोसेस का ही फिगर है, दिस फिगर इज स्पर्मेटोगोनिया. स्पर्मेटोगोनिया टर्म्स आर इमैच्योर मेल जर्म सेल्स, इमैच्योर मेल जर्म सेल्स. ये जर्म सेल्स क्यों कह रहे हैं इसको, वाई इट इज कॉल्ड जर्म सेल्स, अल्टीमेटली इट्स फॉर्म स्पर्मेटोजोआ. क्लियर? तो जो फर्स्ट जो है स्पर्मेटोगोनिया, दिस इज स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया एंड सिंगुलर फॉर्म इट इज कॉल्ड एज स्पर्मेटोगोनिया. स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट ऑन इनसाइड वॉल ऑफ द सेमिनिफेरस टिब्यूल्स. नाउ सेमिनिफेरस टिब्यूल्स, यू जस्ट रीड, व्हेन यू रीड जस्ट डक्ट सिस्टम ऑफ मेल गैमेट्स, उसमें सेमिनिफेरस टिब्यूल्स आपने रीड किया हुआ था. सेमिनिफेरस टिब्यूल्स बेसिकली क्या है, क्या करता है सेमिनिफेरस टिब्यूल्स, इट इज दैट बिगेन्स प्यूबर्टी. सेमिनिफेरस टिब्यूल्स बेसिकली एक स्पर्म्स के फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ठीक है. मेल जर्म सेल्स प्रोड्यूस स्पर्म बाय स्पर्मेटोजेनेसिस दैट बिगेन इन प्यूबर्टी, और प्यूबर्टी पीरियड से स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस शुरू हो जाती है. प्यूबर्टी पीरियड वो कब से होता है, 16 टू ऑनवर्ड्स तक का, से 16 ईयर से प्यूबर्टी पीरियड स्टार्ट हो जाता है. सिंग स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट ऑन द इनसाइड वॉल ऑफ द सेमिनिफेरस टिब्यूल्स. सेमिनिफेरस टिब्यूल्स के इनसाइड वॉल पर प्रेजेंट है, ठीक है. इट्स मल्टीप्लाई बाय माइटोटिक डिवीजन. अभी इसमें कौन सा डिवीजन हो रहा है, माइटोटिक डिवीजन. माइटोटिक डिवीजन मीन्स क्रोमोसोम्स नंबर जो मदर सेल में है वही होंगे. माइटोटिक में देर इज नो रिडक्शन डिवीजन, नो रिडक्शन डिवीजन. दिस इज माइटोटिक डिवीजन एंड इंक्रीज इन नंबर. माइटोटिक डिवीजन का बेसिकली क्या है कि कई बार माइटोटिक डिवीजन होके नंबर इंक्रीज कर रहा है, ठीक है. तो माइटोटिक डिवीजन का बेसिकली यूज़ क्या होता है, इंक्रीज इन नंबर. ईच स्पर्मेटोगोनिया इज डिप्लॉयड. ये स्पर्मेटोगोनिया भी किस कंडीशंस पर है, डिप्लॉयड 2x, मतलब ह्यूमन बींग में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ह्यूमन बींग में 46 है. यहाँ पर इस समय नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स यहाँ पर 46 होंगे. सम ऑफ द स्पर्मेटोगोनिया कॉल्ड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट. कुछ स्पर्मेटोगोनिया जो आगे स्पर्मेटोजोआ देंगे उट इज कॉल्ड एज प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट. क्लियर स्टूडेंट, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट पीरियोडिकली अंडरगोज मियोसिस. अब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स के बाद अब डिवीजन यहाँ से कौन से स्टार्ट होगा, मियोसिस डिवीजन, ठीक है, और रिडक्शन डिवीजन. क्लियर स्टूडेंट, रिडक्शन डिवीजन. प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स कंप्लीट द फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन और रिडक्शन डिवीजन लीडिंग टू फॉर्मेशन ऑफ टू इक्वल हैप्लॉइड सेल, इट इज कॉल्ड एज सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स. यहाँ पे क्रोमोसोम्स नंबर कितना होगा, एक्स. सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स विच हैव ओनली 20, अब यहाँ पे क्रोमोसोम्स नंबर 46 के हाफ मतलब कितना होगा, 23. द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स अंडरगोज द सेकेंड माइटोटिक डिवीजन. अभी इसका ये वाला एक सेकेंड एक और डिवीजन हुआ, ये माइटोटिक डिवीजन, तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स अगेन इट विल बी सेम, ठीक है. द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स अंडरगोज सेकेंड माइटोटिक,
सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स. सो हेयर इज नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स अगेन 23. क्यों? क्योंकि मियोसिस डिवीजन से फिर से कौन सा डिवीजन हो रहा है? माइटोटिक डिवीजन. तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स अब यहाँ पे रिड्यूस नहीं होंगे. विच हैव ओनली 23 क्रोमोसोम्स ईच. द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स अंडरगो सेकेंड माइटोटिक डिवीजन्स टू प्रोड्यूस 4 इक्वल हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स. एंड अभी कितने फॉर्म हो रहे हैं? 4. एक स्पर्मेटोगेनिया से 4 स्पर्मेटिड्स फॉर्म होंगे. 4, ठीक है, ध्यान रखना. एक से कितने हो रहा है? 4. और जो वो होता है, ओवम होता है, हमेशा एक से एक फॉर्म होता है. यहाँ एक से 4 फॉर्म होते हैं, ध्यान रखना. द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स अंडरगो सेकेंड माइटोटिक डिवीजन टू प्रोड्यूस 4 इक्वल हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स. मीन्स नंबर, व्हाट विल बी द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इन स्पर्मेटिड्स? ओबियसली स्पर्मेटिड्स में कितने होंगे? एक्स. क्योंकि स्पर्मेटिड्स में एक्स होंगे, ओवम में एक्स होंगे, तभी दोनों मिलकर 2x और टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 46 के कंसिस्टेंसी को मेंटेन करेंगे. ठीक है, कंटेन करेंगे और हाइड्रेटरी कैरेक्टर को मेंटेन करेंगे. सो दैट्स अ रीज़न कि इनके जो गोनेट्स फॉर्म होंगे उसमें हमेशा हाफ हाफ क्रोमोसोम्स नंबर होंगे. क्लियर स्टूडेंट? हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स. नाउ स्पर्मेटिड्स आर ट्रांसफर इनटू स्पर्मेटोजोआ. स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ और वी कैन से स्पर्म. इट इज लास्ट स्टेज. स्पर्म्स इज अ लास्ट स्टेज. ठीक है, स्पर्मेटिड्स फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटोजोआ फ्रॉम द स्पर्मेटिड्स इज कॉल्ड स्पर्मियोजेनेसिस. मीन्स द स्पर्मेटिड्स आर ट्रांसफर इनटू स्पर्मेटोजोआ और दिस प्रोसेस इज कॉल्ड स्पर्म. मतलब ये दोनों प्रोसेस, स्पर्मेटिड से स्पर्म्स का फॉर्म होना क्या है? स्पर्म मियोजेनेसिस. क्लियर स्टूडेंट? मियोजेनेसिस. क्लियर स्टूडेंट? तो स्पर्मेटिड से स्पर्म का फॉर्म होना स्पर्मियोजेनेसिस. आफ्टर स्पर्मियोजेनेसिस स्पर्म्स हैड बिकम एम्बेडेड इन द सर्टोली सेल्स. सी है, ये स्पर्मेटोजेनेसिस में ये सर्टोली सेल्स में अपना हेड क्या कर रहा है? एम्बेडेड कर रहा है. क्लियर स्टूडेंट? एम्बेडेड मतलब अंदर की ओर पर उसमें प्रेस कर रहा है, पर्च कर रहा है. आफ्टर स्पर्मियोजेनेसिस स्पर्म हैड बिकम एम्बेडेड इन सर्टोली सेल्स एंड फाइनली रिलीज फ्रॉम द सेमिनिफेरस टिब्यूल्स. दिस इज कॉल्ड एज स्पर्मिएशन. मीन्स व्हेन स्पर्म्स रिलीज ऑफ बाय द प्रोसेस इज कॉल्ड स्पर्मिएशन. स्पर्मियोजेनेसिस मीन्स स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ फॉर्म होना स्पर्मियोजेनेसिस. एंड स्पर्मेटोजोआ का सर्टोली सेल्स में एम्बेडेड होना स्पर्मिएशन. तो दोनों टर्म्स को बहुत क्लियरली समझ लीजिए आप लोग, स्पर्मियोजेनेसिस एंड स्पर्मिएशन. क्लियर स्टूडेंट? नाउ यू विल रीड दिस कंटेंट्स अगेन एंड अगेन एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन आई विल रिमूव योर प्रॉब्लम इन नेक्स्ट वीडियो. अंडरस्टैंड? नाउ स्पर्मियोजेनेसिस के बाद आफ्टर आई विल शो दिस डायग्राम एंड कंक्लूजन्स ऑफ फॉलोइंग प्रोसेस. दिस इज प्रोसेस ऑफ गैमेट फॉर्मेशन इन विच गोनेट्स इज सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग एनिमल. देर आर टू टाइप ऑफ गैमेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, ओजेनेसिस. फॉर्मेशन ऑफ अप्लाइड स्पर्मेटोजोआ और स्पर्म्स फ्रॉम डिप्लॉइड स्पर्मेटोगोनिया. से डिप्लॉइड स्पर्मेटोगोनिया से हैप्लॉइड स्पर्म फॉर्म होना स्पर्मेटोजेनेसिस. ओजेनेसिस फॉर्मेशन ऑफ अप्लाइड ओवम फ्रॉम द डिप्लॉइड जर्म सेल्स इज कॉल्ड ओजेनेसिस. स्पर्मेटोजेनेसिस मीन्स ये प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटोजोआ फ्रॉम डिप्लॉइड स्पर्मेटोगोनिया इज कॉल्ड स्पर्मेटोजेनेसिस. अब इस प्रोसेस को आप लोग इस तरीके से एक टेबुलर फॉर्म पर रीड करोगे
पूरी जो प्रोसेस है स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्म्स फॉर्मेशन की, इसकी थ्री फेजेस हैं। कौन कौन सी फेज? फर्स्ट वन इज मल्टीप्लिकेशन फेज, ठीक है, दिस वन मल्टीप्लिकेशन फेज, सेकंड ग्रोथ फेज एंड थर्ड वन इज मैच्योरेशन फेज, ठीक है स्टूडेंट। तो तीन फेज हैं, कौन कौन सी? फर्स्ट है मल्टीप्लिकेशन फेज, सेकंड वन ग्रोथ फेज, थर्ड वन इज मैच्योरेशन फेज। सो फर्स्ट वी विल ट्राई इट। फर्स्ट स्पर्मेटोगोनिया मींस मदर सेल, माइटोसिस डिफ्रेंसिएशन हो रहा, मतलब यहाँ पे नो चेंज ऑफ क्रोमोसोम्स नंबर 46 ही हैं। ये जो 46 वाली फेज है क्रोमोसोम्स नंबर, इट इज़ कॉल्ड एज मल्टीप्लिकेशन फेज। सो मल्टीप्लिकेशन फेज के कैरेक्टरिस्टिक फीचर, द मेल जर्म सेल्स और स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट ऑन इनसाइड बॉल ऑफ द सेमिनिफेरस टिब्यूल्स एंड मल्टीप्लाई बाय माइटोटिक डिवीजन एंड इंक्रीज इन नंबर। कई सारे नंबर्स इंक्रीज हो जाते हैं, 1 से 2, 2 से 4, ठीक है। ग्रोथ फेज में ग्रोथ हो रही है, तो स्पर्मेटोगोनिया ग्रो एंड इंक्रीज इन साइज एंड फॉर्म प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। ये जो प्राइमरी, ये जो फॉर्म हो रहे हैं, अब इनकी ग्रोथ होगी और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स फॉर्म करेंगे। एक स्पर्मेटोगोनिया से कई बार माइटोसिस डिवीजन हुआ, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स फॉर्म होगा। अब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का ग्रोथ होगी, ठीक है। क्या है? स्पर्मेटोगोनिया ग्रो एंड इंक्रीज इन साइज एंड फॉर्म प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स, दिस वन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। ईच स्पर्मेटोगोनिया इज डिप्लॉयड एंड कंटेन 46 क्रोमोसोम नंबर। यहाँ तक का क्रोमोसोम नंबर कितने हैं? 46। नाउ थर्ड मैच्योरेशन फेज। इन मैच्योरेशन फेज में क्या हो रहा है? फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटिड्स। मैच्योरेशन फेज में ये स्पर्मेटिड्स फॉर्मेशन हो रही है, यहाँ तक ये वाली फेज, दिस वन, ये कौन सी मैच्योरेशन फेज है। सम ऑफ द स्पर्मेटोगोनिया कॉल्ड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स, इट इज पीरियोडिकली गो मियोसिस डिवीजन एंड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स कंप्लीट द फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन एंड रिडक्शन डिवीजन लीडिंग टू फॉर्मेशन ऑफ टू इक्वल हैप्लॉइड। यहाँ फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन हुआ और दो सेल्स फॉर्म हुई, अंडरस्टूड स्टूडेंट। एंड टू इक्वल हैप्लॉइड सेल कॉल्ड सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, और ये इन्होंने सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स फॉर्म कर लिया। फर्स्ट प्राइमरी माइटोटिक डिवीजन, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, वेयर क्रोमोसोम्स नंबर बिकम 23। द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स अंडरगो सेकेंडरी माइटोटिक डिवीजन। अब यहाँ से इसका कौन सा डिवीजन हो? अगेन माइटोटिक डिवीजन। द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स अगेन यहाँ पर एक्स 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 ही रहेंगे, ठीक है, एक्स ही एक्स। तो यहाँ पर कौन सा डिवीजन हुआ? माइटोटिक डिवीजन। माइटोसिस डिवीजन, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। एक माइटोसिस डिवीजन यहाँ होगा जिसमें 2x के 2x क्रोमोसोम्स रहेंगे, एक यहाँ पर होगा सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से स्पर्मेटिड्स के बीच में, और नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स x रहेंगे। तो डोंट बिकम कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन क्या इसमें नहीं है, क्लियर कट इन्फॉर्मेशंस यू जस्ट गेट फ्रॉम दिस फिगर। नाउ माइटोटिक डिवीजन लीडिंग टू द फॉर्मेशन ऑफ टू इक्वल हैप्लॉइड सेल, ये दो इक्वल हैप्लॉइड सेल फॉर्म करी, एंड ईच सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स अंडरगो सेकेंडरी माइटोटिक डिवीजन टू प्रोड्यूस फॉर हैप्लॉइड। एंड इसके बाद ये चार क्या बने? स्पर्मेटो हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स बने, दिस वन इज स्पर्मेटिड्स। एंड स्पर्मेटिड्स डिफ्रेंसिएशन फेज, ये वाली फेज डिफ्रेंसिएशन फेज, इसमें क्या हो रहा है? स्पर्मेटिड्स आर ट्रांसफर इन टू स्पर्मेटोजोआ, दिस स्पर्मेटिड्स ट्रांसफर इन टू स्पर्मेटोजोआ, दिस वन इज स्पर्मेटोजोआ। दिस प्रोसेस इज कॉल्ड स्पर्मियोजेनेसिस, ऑलरेडी वी हैव डिस्कस। एंड आफ्टर स्पर्मेटोजेनेसिस द स्पर्म हेड गेट्स अटैच टू द सर्टोली सेल्स, द स्पर्म सेल्स सर्टोली सेल्स से अटैच हो जाएगा एंड ड्रॉ नरिशमेंट। सर्टोली सेल्स का क्या है, आप लोगों ने रीड किया हुआ है, ये नरिशमेंट के लिए वर्क करती है, ये स्पर्मेटो और स्पर्म्स को नरिशमेंट देती है। एंड फाइनली रिलीज फ्रॉम द सेमिनिफेरस टिब्यूल्स, और ये पूरी तरीके सर्टोली सेल्स से न्यूट्रिशन लेते हुए सेमिनिफेरस टिब्यूल्स में एक प्रोसेस के थ्रू रिलीज हो रही है, दिस इज कॉल्ड एज स्पर्मिएशन। सो दिस इज द
complete topic of today. You will read this again and again. In next topic, we will discuss the hormones which is released during gametogenesis, or we will start oogenesis. Thank you, student. Have a nice day. And you just read this point again and again. So many questions come from this topic. So it is very important. Thank you, student.